हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आए हैं जो जानवर बहुत ही कम दिखता है और जंगली इलाकों में पाया जाता है। और हम घूमने गए थे जोधपुर ट्रिप पर, तो ये मिला तो मैं इसको घर पे लेकर आया हूँ